टाटा जस्ट इसका गियर खोल दिया है मैंने। ये 1 नंबर हार्ड हो रहा था, कभी लग जाता था कभी नहीं लगता था। 1 नंबर गियर तो ये खोल दिया है। उसके बाद ये इसको कचरा हो रहा था, इसमें मैंने धुलने के लिए बोल दिया। इसमें इससे ज़्यादा मिट्टी चिपक गई थी तो इसको पानी मार के साफ कर दिया है अभी। अब इसको इसकी फिटिंग खोलेंगे। सही है, साफ है। एक बार चिकनाई से हट जाएगी, सर्फ से माल लटा। इसका ये चेंजर है, ये प्ले इसमें इसके कारण हो रहा है। ये देखो ले इसमें, तो इसका चेंजर को इसके ऊपर प्लेस करेंगे, दूसरा डालेंगे इसका। इसकी फिटिंग पूरी खोलने का है, साफ कर दिया, क्लीन है, जितना हो सका जितना साफ कर दिया। ठीक है, तो इसमें चेंजर में प्लेस की मैं आ जाओ पैरा, ये प्लेस में उसको देखेंगे क्या है, उसका क्या क्या क्लास। ओके सर लिखा हाँ जी, इसमें 10 नंबर बोल्ट है। बिजनेस करता हूँ, बिजनेस टैक्सी कार चलाता हूँ, टैक्सी चलाता हूँ। हाँ एयर हो चुका है इसका पहले, देख 1 मिनट देख, दिखा घुस गई। ये दिखा मैम, ये पहले से गैर हो चुका है। ये चालू पूरी रात काट लिया और काट ए मैं तो इतनी लंबी हमारे सारी कुछ कर लिया मैं करे को या बात कर यार नहीं यार बात बंद हो एक कुछ बढ़िया हाय से हां देखो ये तो बाजार देखे जो मोटर खराब हो कल लगावा देखो
कौन सा बट है कौन सा अरे यार ये तो मतलब है क्या ये साथ में ये काम सीधा हो गया चमक रहा है भाई लगा दें सूरज ये तो तैयार कर रहा है भाई बस ले क्या टिकट बस ले सब बना ले कंप्लीट कर